मेरे भाई आप लोग छोटे मोटे क्रिएटर हो या ब्लॉगर हो, आप ये साउंड इफेक्ट यूज करो और सेव कर लो वीडियो को, बहुत काम आएगा आपको जिंदगी में। रुको जरा सबर करो, मैं गरीब हूँ। सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई मेरी गलती है। नहीं मेरी गलती है। तो उससे मेरा क्या फायदा? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अच्छा ठीक है, समझ गया।